देखिए दोस्तों, फाइनली ये मॉडल बनकर तैयार हो गया है। इसको अपन ने सेट कर लिया है। इसमें अपन ने आग भी जला ली है। इसकी भराव क्षमता कम से कम 15 लीटर है और अपन इसके अंदर से ठंडा डालते हैं, इधर से गर्म निकलता है। मात्र थोड़ी सी आग जलाने में इसमें 15 लीटर पानी गर्म हो जाता है। मतलब जब तक कि बंटा तैयार होगा तब तक इसमें 2 बार पानी गर्म हो जाएगा, यानी कि 30 लीटर दोस्तों 30 तक। जैसे बंटा 30 मिनट में तैयार होता है तब तक 2 बार इसमें पानी गर्म हो जाता है, यानी कि 30 लीटर पानी इसमें आसानी से गर्म हो जाता है। इसमें आग जला ली। अब इसके ऊपर अपन बंटा का जो बर्तन है वो इसके ऊपर रख रहे हैं। देखिए कैसे जब तक बंटा तैयार होता है तब तक 2 बार पानी इसमें गर्म हो जाता है। ये अपन ने इसमें बंटे के लिए बर्तन रख दिया है। इसमें बंटा जब तक तैयार होगा तब तक इसमें पानी भी गर्म हो जाएगा। देखिए दोस्तों, अब इसके अंदर पानी गर्म हो चुका है और यहाँ से देखो, ये जहाँ से गर्म पानी निकलता है वहाँ से कैसे भाप निकल रही है गरम गरम। और ये बंटा लगभग आधा तैयार हो चुका है। अभी इसमें और वक्त लगेगा, तब तक अपन इसमें और पानी डाल देंगे, वो दोबारा गर्म हो जाएगा, तब तक बंटा भी तैयार हो जाएगा। अब इसमें आपको पानी डाल के दिखाता हूँ, जिससे इसकी भराव क्षमता भी चेक हो जाएगी। ठंडा पानी डालूंगा, इधर से गर्म पानी निकलेगा। और अब मैं डाल रहा हूँ इसमें ठंडा पानी। ये देखो, ये जो बाकेट है लगभग 25 लीटर की है। ये इसमें ये लगभग पूरी भरी हुई है, इसमें थोड़ा सा खाली है। और ये पूरी बाल्टी इसके अंदर पानी की समा जाएगी। और अपन चलिए डाल के देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने कहा था इसमें लगभग 15 लीटर पानी आ जाता है। देखिए इसमें 25 लीटर की बाल्टी में मात्र इतना सा पानी है। ये जो बचा है लगभग 3-4 लीटर के करीब पानी बचा है, बाकी सारा पानी इसके अंदर समा गया है। अब ये जो पानी है बहुत ही गरम है, मतलब बहुत ही ज़्यादा गर्म है दोस्तों। ये इसके अंदर अपन नॉर्मली हाथ नहीं डाल सकते, इतना गर्म पानी है। ऐसे डालेंगे तो हाथ जल जाएगा। नहाने के लिए अगर पानी की बात करें तो लगभग 50 से 60 लीटर पानी नहाने के लिए गर्म हो जाता है। कैसी लगी हमारी वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।